नमस्कार दोस्तों। बहुत ही सीरियस मैटर के ऊपर ये वीडियो आज हम बना रहे हैं। जैसा कि आप सभी को जानकारी होगी, राजस्थान और मध्य प्रदेश के कुछ ज़िलों में कफ सिरप की वजह से 12 मासूम बच्चों की मौत हो गई है। और ज़ुकाम, खांसी, सर्दी जब भी बच्चों को होती है, माँ बाप सरकारी अस्पताल से या मेडिकल स्टोर पे जा कर के खांसी का सिरप अमूमन ला करके बच्चों को देते हैं। समय समय पर कफ सिरप के एथिकल यूज से संबंधित एडवाइजरी संस्थाएं जो विभिन्न संस्थाएं हैं वो जारी करती रहती हैं। इसके बावजूद इस प्रकार की अप्रिय घटना जो घटी है वो एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा रहा है इस पूरे सिस्टम के ऊपर। बहरहाल, मैं आयुर्वेद का चिकित्सक हूं। मेरी इस पे क्या राय है या आयुर्वेद इसमें किस प्रकार मदद कर सकता है, मेरा सारा ध्यान, मेरा सारा फोकस उस बात पे है। अगर किसी भी बच्चे को, बूढ़े को, वयस्क को खांसी, सर्दी, जुकाम की समस्या है, आप अपने घर में क्या कर सकते हैं ये जानना बहुत ज़रूरी है। घरों में अदरक है, हमारे घरों में हल्दी है, हमारे घरों में गुड़ है, हमारे घर में शहद है, हमारे घर में मुलेठी है। मुलेठी नहीं भी घर में है, आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएगी, आप वहां से इसको ला सकते हैं। तुलसी का पौधा अमूमन सभी के घरों में होता है। तुलसी की 5 पत्तियां ले लीजिए, थोड़ा सा अदरक ले लीजिए, एक आधा चम्मच से कम मात्रा में हल्दी ले लीजिए और एक छोटा टुकड़ा मुलेठी का ले लीजिए। इसको 1 से 2 कप पानी में आप बॉईल कर लीजिए और बॉईल करके आधा कप बचे, बॉईल करते समय थोड़ा सा टुकड़ा गुड़ का मिला लीजिए और इसका अगर काढ़ा फॉर्म में आप बना सकते हैं, बड़ा बच्चा है आप उसको गुनगुना पिला सकते हैं, छोटा बच्चा है थोड़ा सा शहद मिला दीजिए उसमें, थोड़ा सा टेस्टी हो जाएगा, उसको पिला सकते हैं। ये किसी भी कफ सिरप के बराबर कारगर रहेगा और कफ सिरप से होने वाले जितने भी साइड इफेक्ट हैं, चाहे वो सुस्ती आना, डिजीनेस होना, पैल्पिटेशन होना, इन सारे साइड इफेक्ट्स से भी ये मुक्त है। आप ये काम कर सकते हैं अपने घरों में। जिसके भी घरों में छोटे बच्चे हैं उन्हें अपने घरों में सीतोपलादी चूर्ण जरूर रखना चाहिए। सीतोपलादी बहुत बढ़िया मेडिसिन है खांसी के लिए, बलगम के लिए, सीने में जकड़ाहट के लिए, सर्दी जुकाम के लिए। आप इसको मार्केट से मंगवा करके रख लें अपने पास। और बच्चे के अगर उम्र 3 साल से कम है, 1 साल से बड़ा बच्चा है, 1 साल, 2 साल, 3 साल का बच्चा है, 2 चुटकी की मात्रा में थोड़े से शहद में मिक्स करके और बच्चे को आप चटा सकते हैं। अगर बच्चे की उम्र 5 साल से ज्यादा है तो उसकी मात्रा थोड़ी सी बढ़ा लीजिए, 1/4 चम्मच की मात्रा आप ले सकते हैं। नहीं समझ में आ रहा है, डॉक्टर के पास चले जाइए, डॉक्टर से सलाह ले लीजिए, लेकिन सीधे मेडिकल स्टोर पे जाके कफ सिरप उठा करके नहीं पिलाना है। नाक जाम है, नॉर्मल सलाइन का सॉल्यूशन मिलता है, आप वो ले सकते हैं, वो ड्रॉप आप यूज कर सकते हैं, आप ह्यूमिडिफायर का यूज कर सकते हैं, आप वेपोराइजर का यूज कर सकते हैं। इस प्रकार के दूसरे विकल्पों को आप तलाश कर सकते हैं। इन विकल्पों से भी आपके बच्चे को, आपके घर के किसी भी व्यक्ति को जिसको सर्दी जुकाम या खांसी है, उसको राहत मिल सकती है। इसके अतिरिक्त अगर आपको सिरप देना ही है तो आपके पास आयुर्वेद के अच्छे अच्छे कफ सिरप्स उपलब्ध हैं। आपके पास चरक कंपनी का कोफॉल कफ सिरप है, बहुत अच्छा काम करता है। एमिल का जूफेक्स फोर्ट कफ सिरप है, बहुत अच्छा काम करता है। आप डॉक्टर के पास जाइए, डॉक्टर आपको एडवाइस करेगा, लिख के देगा आपको पर्चे पे। ये सारे कफ सिरप्स नेचुरल हैं, हर्बल हैं, किसी भी प्रकार के इतने गंभीर साइड इफेक्ट्स से फ्री हैं। और ये जो मैटर है, ये जो मुद्दा अभी हुआ रहा है, ये केवल कफ सिरप से संबंधित ही नहीं है। छोटे छोटे बच्चों को पेन किलर्स, डाइसाइक्लोमीन एक पेन किलिंग एजेंट है। बच्चों को पेट की समस्या अमूमन रहती है, बच्चों को पेट का दर्द रहता है, आप मेडिकल पे जाते हो, मेडिकल का बंदा आपको डाइसाइक्लोमीन का एक सिरप दे देता है।
परिवार वाले, माता पिता, कोई भी जो मेडिकल स्टोर पे गए हैं वो लेके आएंगे, बच्चे को पिला देंगे। पेन किलर्स के अपने दुष्प्रभाव होते हैं, अपने साइड इफेक्ट्स होते हैं। तो ये जो एक इतना गंभीर और दुखद घटना जो एक हुई है, ये घटना दोबारा ना हो, ये बहुत इसकी जिम्मेदारी है आयुर्वेद के चिकित्सकों के ऊपर। लेकिन जब तक मरीज, जब तक आप लोग आयुर्वेद को अपनाएंगे नहीं, आपकी आयुर्वेद मदद कैसे कर पाएगा? मैं बार बार अपने वीडियोस के माध्यम से ये बताना चाहता हूं कि पहले आयुर्वेद को चुनिए। एलोपैथी इज ऑलवेज देयर फॉर इमरजेंसी, लेकिन कब उसको मुख्य प्रमुख, आप फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट मत बनाइए उसे। बस इसी बात के साथ मैं अपना वीडियो कंक्लूड कर रहा हूं। आयुर्वेद चुनिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।